हर बार चेंजिंग सीजन में बच्चे को कोल्ड और खांसी हो जाती थी। दवा देने रूटीन बन गया था। फिर एक फ्रेंड ने रिकमेंड किया बेबी ऑर्गेनो का सीतोप्लादी चूर्ण। यह एक टाइम टेस्टेड आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है, स्पेशली फॉर किड्स। सीतोप्लादी चूर्ण में है पीपली, त्वाक और शर्करा जैसे आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स। बस एक छोटी सी पिंच चूर्ण को इक्वल अमाउंट ऑफ हनी के साथ मिला के देना होता है। मील्स के बाद टेस्ट भी अच्छा है तो बच्चों को ईजिली दे सकते हैं। तो पलादी चूर्ण से बच्चों को कोल्ड, कफ, थ्रोट पेन में इंस्टेंट रिलीफ मिलता है, इजी ब्रीथिंग में हेल्प करता है एंड बच्चों की इम्यूनिटी नेचुरल इम्प्रूव करता है। इट इज़ ऑल्सो FDCA अप्रूव्ड एंड GMP सर्टिफाइड। स्मार्ट पेरेंटिंग के लिए स्मार्ट चॉइसेस ज़रूरी हैं एंड बेबी ऑर्गेनो सीतोप्लादी चूर्ण इज़ वन ऑफ माइन। आप इसे बेबी ऑर्गेनो की ऑफिशियल वेबसाइट या तो फ्लिपकार्ट, अमेजन और ब्लिंकिट से भी इजीली ऑर्डर कर सकते हैं।